नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन न्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो ग्रिलेंटस यल सस्पेंशन का रिव्यू। ग्रिलेंटस यल सस्पेंशन बहुत फेमस है, आप सभी ने इसे इस्तेमाल भी किया होगा। जानते हैं इसके यूजेस, कंपोजिशन, साइड इफेक्ट्स, प्रिकॉशन और डोसेस के बारे में पूरी जानकारी। दोस्तों, ये प्रिसाइज बायोफार्मा का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। यह अस्थमा, कफ, ब्रोंकाइटिस के इलाज की बेहतरीन दवा है। दोस्तों, ये नॉन प्रोडक्टिव कफ की बेहतरीन दवा है, ड्राई कफ की दवा है, बलगम वाली खांसी के लिए नहीं है। ये ग्रिलेंटस यल सस्पेंशन 100 ml की बोतल में आता है। ग्लास की बोतल है, संभाल के हैंडल करें। ये आकर्षक बोतल है, आकर्षक ऐसे कार्टून में आती है, कलरफुल कार्टून है। दोस्तों, इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। ये बिल्कुल भी बीटर नहीं, नॉसिन नहीं, टेस्ट एक्सेलेंट है। मैंगो का फ्लेवर है, बहुत ही आकर्षक है। देखते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, इसमें लिवोक्लोफरास्टिन फेंटिजोएट, ये पेरिफेरल एक्टिंग एंटीटसिव है। ये सीएनएस पे असर नहीं दिखाता। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा है, टेस्ट भी सही, बिल्कुल भी नॉसिन नहीं। इसे बच्चों से दूर रखेगा, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल ख़त्म कर सकते हैं। इसे डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। दोस्तों, ये लोगो देखिए यहाँ पे, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल ग्रिलेंटस यल सस्पेंशन खरीदा है। दोस्तों, ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत सिर्फ 94 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स। इस दवा से कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। बहुत सारी दवाओं से सेडेशन, वोमिटिंग, नोसिया, गैस्ट्रिक अपसेट होते हैं, मगर इस दवा से कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। दोस्तों, ये 100% सेफ है, इफेक्टिव है, अगर डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया हुआ तो। अगर आपको वीडियो पसंद है, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।